हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर क्लास। चलो, पिछले लेक्चर के अंदर जो चीज़ हमने सीखी है कि भाई कुछ ड्रॉबैक्स हमने सीखे थे। ठीक है कि भाई रुथरफोर्ड नाम का जो साइंटिस्ट आया था उसने अपना एक मॉडल दिया था जिसका नाम था रुथरफोर्ड्स एटॉमिक मॉडल, और उसके कुछ ऐसे हम बोले तो ड्रॉबैक्स वहाँ पर थे कि जो रुथरफोर्ड प्रूव नहीं कर पाया था। ठीक है, चलो अब उसके मॉडल को आगे बढ़ाने के लिए यहाँ पर एक फिर से नया साइंटिस्ट आता है जिसका नाम है बोहर। ठीक है, तो बोहर ने कुछ डेवलपमेंट्स किए थे उस रुथरफोर्ड्स का जो मॉडल था उसे ठीक करने के लिए, वो आज हम पढ़ने वाले हैं। ओके, सो कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम बेसिक है, जो हम पहले के स्टैंडर्ड में सीख चुके हैं। जैसे कि एक वाइट लाइट है, उसे अगर हम प्रिज्म में से पास करें तो वहां से 7 लाइट इमिट्स होती है। वैसा हम कुछ आज यहाँ पर स्टडी करने वाले हैं। सो वैसे देखें तो ये टॉपिक इंटरेस्टिंग होने वाला है। चलो ठीक है, तो बोहर नाम का जो साइंटिस्ट है, ओके, उसने जो रुथरफोर्ड का एटॉमिक मॉडल था उसे डेवलपमेंट करने के लिए, ठीक करने के लिए कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट वहां पर किए। तो इसीलिए इसका जो नाम है वो क्या है, डेवलपमेंट लीडिंग्स टू द बोहर्स एटॉमिक मॉडल, यानी कि बोहर्स का एटॉमिक मॉडल। ओके, सीखने के लिए कुछ जो डेवलपमेंट किए गए किसके अंदर, रुथरफोर्ड के मॉडल के अंदर। ओके, सो मेन टू डेवलपमेंट्स, ओके, जो वहां पर किए गए थे वो यहाँ पर हमने मेंशन किए गए हैं। उसमें से एक है ड्यूअल कैरेक्टर्स of electromagnetic radiation, which means the electromagnetic radiations are in the two form. Okay, first one is in the particle form and second one is in the wave form. Okay, जैसे कि कोई लाइट ऐसे पास हो रही है, ओके, तो उसके दो फॉर्म होते हैं। एक पार्टिकल, छोटे छोटे पार्टिकल के फॉर्म में भी वो है, ओके, और वो वेव फॉर्म में भी है। ओके, हालांकि पहले सबको ये नहीं पता था। पहले ऐसा माना जाता था कि पहले एक ही उसका जो एक फॉर्म है वो था, ओके, और वो था पार्टिकल फॉर्म ओनली। ओके, लेकिन उसके बाद में ये जो वेव फॉर्म है वो फाइंड किया गया। ओके, चलो, तो फर्स्ट हमारा है ड्यूल कैरेक्टर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, विच मीन्स दैट रेडिएशन possess both like wave and particle कैरेक्टर्स। ओके, यानी कि जो भी कोई रेडिएशन है, ओके, वो ड्यूअल कैरेक्टर है। ओके, यानी कि एक उसका वेव फॉर्म है और दूसरा है उसका पार्टिकल फॉर्म। ठीक है, चलो, उसके बाद सेकंड आता है हमारा एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट रिगार्डिंग द एटॉमिक स्पेक्ट्रा विच कैन बी एक्सप्लेन ओनली बाय assuming the quantized electronic energy level in atom. ओके, अब ये दोनों है, वन बाय वन हम पढ़ने वाले हैं, डिटेल्स है उसमें से। पहले हम पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन है वो फर्स्ट के बारे में लेंगे। ओके, सेकंड है वो तो बहुत बाद आएगा, तो अभी से पढ़ने का कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, थोड़े से टॉपिक इसके पढ़ लेंगे, उसके बाद इसे हम स्टडी करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, चलो, तो ये हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर जो फर्स्ट टॉपिक लिया गया है, अब वो कौन सा है? ओके, फर्स्ट जो टॉपिक हमारा होगा वो है वेव नेचर्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, यानी कि ये वाला। ठीक है, वेव नेचर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। उसके बाद पार्टिकल नेचर आएगा, उसके बाद ये आएगा। ओके, चलो, अब ये वर्ड यहां पर एक मेंशन था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मीनिंग क्या है? वैसे तो कई सालों से हम सुनते आ रहे हैं कि भाई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। ओके, लेकिन ये एक्चुअल में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है क्या? ओके, कई बच्चों को नहीं पता होता है कि भाई व्हाट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। रेडिएशन तो ठीक है कि भाई कोई ऐसा सोर्स है जिसमें से रेडिएशन निकल रहे हैं, जैसे कि हमारा लैंप है, बल्ब है, उसके अंदर से लाइट ऐसे इमिट हो रही है, तो इट इज अ वन काइंड ऑफ रेडिएशन ऑल्सो। ठीक है, लेकिन ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्या है? ओके, वो हम आगे सीखने वाले हैं। चलो, हमारा टॉपिक है वेव नेचर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। ठीक है, कौन सा टॉपिक है? वेव नेचर ऑफ रेडिएशन। ठीक है, चलो बच्चों,
यहाँ पर फोकस हमें करना है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और उसका जो है वो वेव नेचर। हमने सीखा था वेव नेचर और पार्टिकल नेचर दो होते हैं, उसमें से हम फर्स्ट जो स्टडी करने वाले हैं वो है वेव नेचर ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। ओके चलो, तो वो बताने वाला भी पहला जो साइंटिस्ट था वो था मैक्सवेल, जेम्स मैक्सवेल, जो कि हम पहले लेक्चर के अंदर ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। ओके, इन द ईयर ऑफ 1870 जेम्स मैक्सवेल, ओके ये आपको याद रखना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने पहले भी बताया था कि भाई जो मैक्सवेल साइंटिस्ट है उसने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बेस के ऊपर कई सारी जो थियरीज है वो फिजिक्स के अंदर उसने दी गई है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर बन जाएगी। ठीक है, चलो, सो इन द ईयर ऑफ 1870 फर्स्ट द जेम्स मैक्सवेल प्रपोज्ड थियरी। ओके, उसने एक जो थियरी प्रपोज की थी, हम बोल सकते हैं कि भाई उसने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए, एक्सपेरिमेंट के बेस के ऊपर से कुछ कंक्लूजन आया। ओके, और उसके बेस के ऊपर से उसने ये दिया। ओके, सो जेम्स मैक्सवेल वाज द फर्स्ट साइंटिस्ट टू गिव द कॉम्प्रिहेंसिव एक्सप्लेनेशन अबाउट द, चलो कॉम्प्रिहेंसिव एक्सप्लेनेशन का मतलब क्या होता है कि पूरा का पूरा उसने कंक्लूजन किया और उसने एक फिर से एक नई थियरी दी थी। ठीक है, और वो जो थियरी है वो इंटरेक्शन बिटवीन चार्ज पार्टिकल, चलो हम यहां पर लिख रहे हैं इंटरेक्शन बिटवीन चार्ज पार्टिकल्स एंड बिहेवियर ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड। ठीक है, चलो बच्चों, तो कौन से साइंटिस्ट ने, ओके, इन द ईयर ऑफ 1870 जेम्स मैक्सवेल वाज द फर्स्ट साइंटिस्ट हु प्रपोज्ड द interaction between the charge particle and the behavior of electric and magnetic field। ठीक है, तो उसने वहां पर कुछ ऐसा बोला कि भाई कोई भी चार्ज पार्टिकल है, ओके, और वो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल के बारे में उसने बोला था कि भाई नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल व्हेन आर इन द मोशन और इन द एक्सेलरेशन, जैसे कि हमने सीखा था कि एक छोटा सा न्यूक्लियस है, ओके, उसके अंदर पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है और उसके आसपास ऐसे इलेक्ट्रॉन है वो रिवॉल्व करते हैं, ओके, विद द एक्सेलरेशन। ओके, तब क्या होता है, तब है वो वन बाय वन अल्टरनेटली इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। ओके, जैसे हम सबको पता है कि एक कॉपर के वायर की कॉइल होती है, उसके अंदर हम अगर इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो वो मैग्नेट के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि वो आयरन की चीज को ऐसे अट्रैक्ट करने लगता है। ओके, वो इसी के बेस के ऊपर, क्योंकि जैसे ही हम इलेक्ट्रिसिटी है वो पास करेंगे कि वो जो हमने कोइल बनाई है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन ऐसे स्पीड से घूमना चालू कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, जितने एक्सेलरेशन से वो घूमेंगे कि उतना ही वहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। ठीक है, और जैसे ही जितना ज्यादा जनरेट वहां पर होता जाएगा उतना ही वहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बढ़ता जाएगा। ओके, सो बेसिक चीज है, ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का एक कॉम्बिनेशन है। ठीक है, तो ये बेसिकली उन दोनों के मिक्सचर को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ऐसा नाम दे दिया गया। किसके, इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड, ये दोनों फील्ड है वो वहां पर साथ में है, तो इसे कंबाइन करके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ऐसा नाम वहां पर दिया। इसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स भी बोला जाता है, तो ये चीज भी हमें याद रखनी है। ओके, जैसे कि हमने बोला था कि भाई बहुत सालों पहले जो लाइट है, ओके, जैसे कि सनलाइट है या लैम्प की जो लाइट है उसके अंदर ऐसा माना जाता था कि वो एक ही फॉर्म में है, ओके, और वो है पार्टिकल फॉर्म, पार्टिकल नेचर में ही है। ओके, लेकिन
एक्चुअली वो 19th सेंचुरी तक ऐसा ही माना जाता था कि वो जो लाइट है वो कौन से फॉर्म में है, वो पार्टिकल फॉर्म में है, पार्टिकल नेचर में है। लेकिन उसके बाद फिर से मैक्सवेल जो है हमारा साइंटिस्ट, वो पहला ऐसा साइंटिस्ट बना वहाँ पर भी जिसने बोला कि भाई लाइट इज ऑल्सो इन द फॉर्म ऑफ वेव, ओके, कि वो वेव फॉर्म में भी है। चलो उसके लिए कुछ वहाँ पर एक्सपेरिमेंट किए गए, वो एक्सपेरिमेंट हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे। ओके चलो, वैसे तो छोटी सी फिगर है और आपकी बुक के अंदर ऑलरेडी मेंशन है वहाँ पर, ठीक है। चलो, आपको शायद ऑसिलेशन के बारे में पता होगा, ओके, कि ऑसिलेशन क्या होता है। फिजिक्स के अंदर ये मेन टॉपिक आता है ऑसिलेशन, यानी कि एक ऐसे जो कोई कंटिन्यूअसली मूव होता है, ओके। वैसे चलो यहाँ पर एक हम 3D, अब ये एक जो वेव है वो ऐसे वर्टिकल मोशन करता है, ठीक है, और हम 3D में ड्रॉ कर रहे हैं, और ये दूसरा है, ओके, वो ऐसे मूव करता है, ठीक है। और यहां से वो हम बोल सकते हैं कि ऐसे कंटिन्यूअसली चलता रहता है और फाइनली वो एक लाइट के फॉर्म में वहां से वो निकलता है, ओके। तो यहां पर क्या है, ऑसिलेशन है, ओके, दिस ऑसिलेशन। अब यहां पर ऑसिलेशन है, उसने एक एग्जाम्पल लिया और उसके अंदर प्रैक्टिकल करके देखा, तो यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और दूसरा है मैग्नेटिक फील्ड। ये दोनों के दोनों फील्ड उसे यहाँ पर देखने को मिले, इसीलिए इन दोनों को कंबाइन करके एक ऐसा नाम दिया गया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, जैसे कि हमने अभी बोला था, ठीक है। अपनी एनसीईआरटी की बुक के अंदर ये फिगर आप बेहतर तरीके से मेंशन की गई है, तो वहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। चलो, तो ये पहला इसका पॉइंट था। अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड और जो इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड का ये जो ऑसिलेशन है वो कैसे प्रोड्यूस्ड होता है, ओके। सो दिस इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड इज प्रोड्यूस्ड बाय द ऑसिलेशंस ऑफ चार्ज पार्टिकल। जैसे यहाँ से चार्ज पार्टिकल पास होगा कि वहां पर भी उसके ऑसिलेशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे, तो उसके बेस के ऊपर से ये दोनों वहां पर निकलते हैं, ओके। अब ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वेव से, वो तो हमें पता चल गया कि भाई ये दो फॉर्म यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड का कॉम्बिनेशन है, ओके। अब जैसे वाटर को फ्लो होने के लिए एक मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। अब कोई भी दूसरे वेव है तो उसे पास होने के लिए या तो फ्लो होने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन ये जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है उसे फ्लो होने के लिए, उसे निकलने के लिए कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट वहाँ पर नहीं रहती, वो वैक्यूम में भी ट्रैवल कर सकते हैं, हाँ, ठीक है। तो ये आपको चीज़ याद रखनी है, कई बार क्वेश्चन के अंदर पूछी जा सकती है, ठीक है। चलो, अब हम सबको पता है कि भाई कई तरीके के रेडिएशन अभी फाइंड हो चुके हैं, बहुत सारे रेडिएशन, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन बहुत सारे अभी फाइंड हो चुके हैं, ओके। तो उसमें से कुछ हम यहाँ पर लिख रहे हैं, मेंशन कर रहे हैं, जैसे कि फर्स्ट है हमारा रेडियो एक्टिव। चलो, आपने रेडियो तो सुना होगा सभी ने, ओके, कि भाई पहले के ज़माने के अंदर जब टेलीविज़न नहीं थे तब रेडियो है वो सुनते थे। अब वो उसकी स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी होती है, ओके, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हमने सीखा तो वो अलग अलग फ्रीक्वेंसी, अलग अलग वेवलेंथ के ऊपर काम करता है, ओके। तो अब ये जो रेडियो एक्टिव है, ओके, हाँ, जैसे कि हम यहाँ पर एक पूरा का पूरा डिटेल लिस्ट बनाते हैं, ओके, तो वो आपको याद रखना पड़ता है। फर्स्ट है रेडियो फ्रीक्वेंसी, रीजियन, ओके। अब ये रेडियो फ्रीक्वेंसी का रीजियन कितना होता है, वो होता है 10⁶ हर्ट्ज। उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो Hz यानी कि हर्ट्ज में नापी जाती है, ओके। और ये जो
रेडियो फ्रीक्वेंसी होती है वो कहाँ पर यूज होती है, तो वो ब्रॉडकास्टिंग, ब्रॉडकास्टिंग में उसका यूज होता है। हम सबको पता है कि न्यूज़ जो रेडियो पर आते हैं वो ब्रॉडकास्ट करते हैं, तो वो ब्रॉडकास्टिंग में ये जो फ्रीक्वेंसी है रेडियो फ्रीक्वेंसी वो वहां पर यूज होती है। ठीक है, आपने नाम सुना होगा FM, AM। ओके, ये रेडियो के अंदर लिखा भी होता है, आप सभी ने अगर गौर किया है तो। FM का मतलब क्या होता है? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। ठीक है, AM का मतलब होता है मॉड्यूलेटेड मॉड्यूलेशन। ठीक है, तो ये उसका दोनों नाम है। चलो, अब इसके बाद हम सेकंड देखते हैं। सेकंड है माइक्रोवेव रीजन। ओके, सेकंड कौन सा है? माइक्रोवेव रीजन, और उसकी जो फ्रीक्वेंसी है ओके वो है 10⁻10 हर्ट्ज। ये आपको याद रखनी है। ठीक है, चलो, अब ये जो माइक्रोवेव है वो ऐसा मत समझना कि माइक्रोवेव रेडिएशन है तो वो हम जो घर के अंदर माइक्रोवेव है उसके अंदर ये यूज होता है, नहीं, ये रडार के अंदर यूज होने वाली फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, चलो, रडार के अंदर ये यूज होता है। उसके बाद माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी के बाद नेक्स्ट आता है इंफ्रारेड रीजियन। ठीक है, चलो, इसके अंदर आता है थर्ड इंफ्रारेड रीजियन, और उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 10⁻13 हर्ट्ज पर काम करती है, और वो हीटिंग के लिए है। ठीक है, जैसे माइक्रोवेव है तो हम हीट के लिए जनरली उसे याद रखते हैं कि भाई ये माइक्रोवेव के अंदर हम कुछ भी चीजें हीट करते हैं, तो वो है इंफ्रारेड रीजियन। ओके, हीटिंग के लिए यूज होता है। उसके बाद जो फोर्थ होता है वो है जिसे हम बोलते हैं यूवी रेज। ओके, अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन है वो, वहां पर हम बोलते हैं ओके जो सनलाइट में से आते हैं वो होते हैं हमारे अल्ट्रावायोलेट रेडिएशन। उसके बाद एक लास्ट वाला है वो विजिबल। चलो, ये जो सनलाइट की है उसकी भी हम लिख देते हैं यहाँ पर 10⁻16 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी होती है उसकी, और जो विजिबल रीजन है वो 10⁻15। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना होगा। यहाँ पर जो हम देख सकते हैं वो रीजन, वो फ्रीक्वेंसी या वो वेवलेंथ है वो कितनी है? 10⁻15। ओके, विच कैन बी सीन बाय आवर नेकेड आई। चलो, ठीक है, तो अब इन सारी चीज़ों को याद करने के बाद ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। कई बार ऐसी कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है तो उसके अंदर भी साइंस के पोर्शन में ये पूछा जाता है, तो ये हमें याद करना होगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है। ठीक है, चलो, अब उसके बाद ये जो दो चीज़ें हैं फ्रीक्वेंसी ओके और वेवलेंथ, वैसे तो बेसिक है, सबको पता होगा। फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ। फ्रीक्वेंसी है वो v से डिनोट जनरली हम करते हैं, और जो हमारी वेवलेंथ है वो लैम्ब्डा से हम डिनोट करते हैं, सबको पता है। अब बात आती है इनके यूनिट की। ओके, चलो, अब ये जो फ्रीक्वेंसी है इसका यूनिट क्या है? ओके, फ्रीक्वेंसी का यूनिट हर्ट्ज है, अभी हमने यहाँ पर लिखा है सारे के सारे। ओके, जो हेनरीज हर्ट्ज नाम के साइंटिस्ट ने दिए थे। ओके, चलो, और जनरली इससे सेकंड इनवर्स भी लिखा जाता है। और वेवलेंथ है, वेवलेंथ हम सबको पता है, ये तो हम बहुत पहले पढ़ चुके हैं कि जो वेवलेंथ यानी कि कोई भी लेंथ होती है वो किसके अंदर नापी जाती है? मीटर के अंदर। तो इसका जो यूनिट है वो मीटर है। ठीक है, अब कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो रेडिएशन है हम सबको पता है कि उसे ट्रैवल होने के लिए कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, वो वैक्यूम में भी ट्रैवल कर सकते हैं। ओके, चलो, अब इनमें से कोई भी या तो सारे के सारे ओके हम कोई भी ले सकते हैं, जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो अगर वैक्यूम में ट्रैवल करते हैं तो सबकी जो स्पीड होती है वो सेम रहेगी। ओके, वैक्यूम में अगर उसे मीडियम मिलता है तो उसकी जो
स्पीड होती है वो वेराइज करती है, यानी कि अलग अलग हो जाती है। ओके, अब मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पीड ऑफ लाइट, हम सबको शायद पता होगा कि लाइट की स्पीड है वो क्या है। ओके, चलो स्पीड ऑफ लाइट कितनी है? इज इक्वल टू 3 इंटू 10⁸ मीटर पर सेकंड। ओके, एक सेकंड में इतने मीटर लाइट है वो ट्रैवल करती है। ठीक है, यानी कि वैक्यूम के अंदर ज्यादातर हम सबको पता चल गया कि सबकी जो स्पीड है वो सेम रहेगी। ओके, लेकिन ये जो लाइट है, लाइट की स्पीड कितनी है? ओके, वेलोसिटी ऑफ लाइट भी हम इसे बोलते हैं। ओके, सो वेलोसिटी ऑफ लाइट इज, याद रखना ये भी कई बार एग्जाम के अंदर पूछा जाता है क्वेश्चन कि व्हाट इज द स्पीड ऑफ लाइट और व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ लाइट। ओके, सो वेलोसिटी ऑफ लाइट इज 3 इंटू 10⁸ मीटर पर सेकंड। किलोमीटर नहीं, ये मीटर है। अगर किलोमीटर में आप कन्वर्ट करना चाहे तो पीछे से 3 पॉइंट है वो निकल जाते हैं, तो यहाँ पर आप अप्रोक्सीमेटली 5 रख सकते हो किलोमीटर में अंदर। ओके, 10⁵ किलोमीटर कर सकते हो। चलो अब नेक्स्ट, जब इन तीनों का, चलो इसका जो यूनिट है वो भी मैं लिख देता हूँ, c है। ओके, वेलोसिटी ऑफ लाइट, इसका जो यूनिट है वो c है। क्लियर? अब इन तीनों का हमें एक कॉम्बिनेशन बनाना है। जैसे ही कॉम्बिनेशन बनाते थे कि इसका जो फॉर्मूला है वो कुछ ऐसा, c इज इक्वल टू v इंटू लेमड़ा। ये भी कॉमन है। ओके, डायरेक्ट वहां पर रख दिया है c, यानी चलो c क्या है? स्पीड ऑफ लाइट। स्पीड ऑफ लाइट इज इक्वल टू वेवलेंथ इंटू, अब ये इसका फ्रीक्वेंसी। ठीक है, ये दोनों साथ में होंगे। तो चलो यहाँ पर ये जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था वो कंप्लीट हो रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो हमने यहाँ पर मेंशन कर दी है, अलग अलग फ्रीक्वेंसी है। ठीक है, तो इसे आप एक बार नोट कर लीजिएगा, ठीक तरीके से लिख लीजिएगा। ओके, हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर वापस मिलते हैं, तब तक बाय एंड टेक केयर। चलो बच्चों, इसे नोट कर लीजिए।